हाँ भैया। हाँ निमानी से 20 बोले हो तो ले भैया नो ऐसी छोड़ दी सो है नीले सकी से करी थी स्पष्ट है। हाँ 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 वाली वो क्लियर होता ना है बात है। हाँ हाँ लेकिन सब लोग आज ही। हाँ हाँ सही बात है ना सब मेहनत हम करबो देखात बसो है। हाँ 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 हाँ